ଗଣମାଧ୍ୟମର ପ୍ରତିନିଧିମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ସୁବ୍ରତ ବାଗ୍‌ଚି ମୋର ନମସ୍କାର ଏବଂ ଗଣମାଧ୍ୟମ ଜରିଆରେ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ମୋର ଅଭିନନ୍ଦନ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ଆଜି ଗୋଟିଏ ସୁଖବର ଦେବା ଆଗରୁ ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହିଁବି ଯେ କୋଭିଡ୍ ଯୁଦ୍ଧରେ ଗତ ମାର୍ଚ୍ଚ ମାସରୁ ଲଗାତାର ଯେଉଁ ଲଢ଼େଇ ଜାରି ରହିଛି ସାରା ବିଶ୍ୱରେ ଅଦ୍ୟାବଧି 4,53,00,000ରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଆକ୍ରାନ୍ତ ହୋଇଥିବା ସ୍ଥଳେ 11,86,000 ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଛି ଜନବହୁଳତା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ତାହେଲେ ଭାରତ ଏକ ସମ୍ବେଦନଶୀଳ ରାଷ୍ଟ୍ର ଯାହା ଗତ 8 ମାସରେ ପୃଥିବୀର ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂକ୍ରମିତ ଦେଶର ସ୍ଥାନ ନେଇସାରିଲାଣି ଏଯାବତ 80,00,000ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ବ୍ୟକ୍ତି ସଂକ୍ରମିତ ହୋଇଛନ୍ତି ଭାରତବର୍ଷରେ ଯେଉଁମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ପ୍ରାୟ 1,21,000 ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଶାରେ ସଂକ୍ରମିତଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା ରହିଛି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 2,87,000 ପାଖାପାଖି ଏବଂ ସୁଖର କଥା ଯେ 2,77,000 ସୁସ୍ଥ ହୋଇ ଫେରିଆସିଛନ୍ତି ଏବଂ ମୃତକଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା ଅପେକ୍ଷାକୃତ ଭାବରେ କମ୍ ରହିଛି 1,297 ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁବରଣ ହୋଇଛି ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଜିଲ୍ଲା ସର୍ବାଧିକ ସଂକ୍ରମିତ ଜିଲ୍ଲା ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏହାର ମୁଖ୍ୟ କାରଣ ହେଲା ଭୁବନେଶ୍ୱରର BMC ଅଞ୍ଚଳ ଯେଉଁଠି 11,00,000 ବାସିନ୍ଦା ରହିଛନ୍ତି ସଂକ୍ରମଣର ଗତି କେଉଁ ଆଡ଼କୁ ଯାଉଛି ତା ପ୍ରତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିଶେଷଜ୍ଞମାନଙ୍କର ବିଶେଷ ଦୃଷ୍ଟି ଏବଂ ଧ୍ୟାନ ରହିଛି ଏହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଚିକିତ୍ସା ବିଜ୍ଞାନୀମାନେ ସେରୋ ସର୍ଭେ ଉପରେ ସେରୋ ସର୍ଭେ ଅଥବା ଯାହାକୁ ସେରୋଲୋଜିକାଲ ସର୍ଭେ ବୋଲି କୁହାହୁଏ ତା ଉପରେ ବହୁତ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଉଛନ୍ତି ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ ସେରୋଲୋଜିକାଲ ସର୍ଭେ ଏଥିରେ ସୁଖର କଥା ଯେ ଭୁବନେଶ୍ୱର BMC ଅଞ୍ଚଳରେ ନିକଟରେ ହୋଇଥିବା ସେରୋ ସର୍ଭେରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଛି ବିଶେଷ ଖବର ଏହି ସର୍ଭେ ଅନୁଯାୟୀ ଅନୁମାନ କରାଯାଉଛି ଯେ 50% ବ୍ୟକ୍ତି କୋଭିଡ୍ ଭୂତାଣୁର ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ପୌରାଞ୍ଚଳରେ ଆସିସାରିଛନ୍ତି ଏବଂ କୋଭିଡ୍ ବିରୁଦ୍ଧରେ ତାଙ୍କର ଦେହରେ ପ୍ରତିରୋଧକ ଶକ୍ତି ତିଆରି ହୋଇଗଲାଣି ସେରୋ ସର୍ଭେ ଜିନିଷଟି କ'ଣ ଏହାର ବୈଜ୍ଞାନିକ ବିଶେଷତ୍ୱ କ'ଣ କିପରି ଭାବରେ ହୋଇଥିଲା ଏହି ସର୍ଭେ ଏଥିରୁ ଆମେ କେଉଁ କନ୍କ୍ଲୁଜନ୍ ବା ଉପସଂହାରରେ ପହଞ୍ଚିପାରିବା ଆମ ଗହଣରେ ବନ୍ଧୁଗଣ ଅଛନ୍ତି ବହୁ ପରିଚିତ ସମ୍ମାନନୀୟ ଡାକ୍ତର ଶ୍ରୀମତୀ ସଙ୍ଗମିତ୍ରା ପତି ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଆମର ଆଞ୍ଚଳିକ ଚିକିତ୍ସା ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ରର ନିର୍ଦ୍ଦେଶିକା ତାଙ୍କର ବଳିଷ୍ଠ ନେତୃତ୍ୱରେ ଲକ୍ଷାଧିକ ଟେଷ୍ଟ ହୋଇସାରିଛି କେବଳ ତା ନୁହଁ ତାଙ୍କର ନେତୃତ୍ୱରେ ଏକ ଟେଷ୍ଟିଂର ଭିତ୍ତିଭୂମି ଗଠନ ହୋଇଛି ଓଡ଼ିଶାରେ ଏବଂ ଡାକ୍ତର ଶ୍ରୀମତୀ ପତି ଆଜିର ସେରୋ ସର୍ଭେ ରିପୋର୍ଟ ଏବଂ ସେରୋ ସର୍ଭେର ବିଶେଷତ୍ୱ ଉପରେ ତାଙ୍କର ଆଲୋକପାତ କରିବେ ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅନୁରୋଧ କରିବି ସେ ଆମକୁ ଏ ବିଷୟରେ କିଛି କହନ୍ତୁ ଡକ୍ଟର ପତି ନମସ୍କାର ମୁଁ ଡାକ୍ତର ସଂଘମିତ୍ରା ପତି ICMR ରିଜନାଲ ମେଡିକାଲ ରିସର୍ଚ୍ଚ ସେଣ୍ଟରର ନିର୍ଦ୍ଦେଶିକା ଆଗରୁ ମୁଁ 3-4 ଥର ଆସିସାରିଛି ପ୍ରଥମତଃ ଆସିଥିଲି RT-PCR ଉପରେ ଟେଷ୍ଟିଂ ଉପରେ କହିବା ପାଇଁ ଏବଂ ଟେଷ୍ଟିଂ ଫିଗର ଉପରେ ମଧ୍ୟ କହିଛି ଏବଂ ବିଗତ 3 ଥର ମୁଁ ଆସିସାରିଛି ସିରୋ ସର୍ଭେ ଉପରେ କହିବା ପାଇଁ ଏଠି ମୁଁ କହି ରଖିବି ସାର୍ ପଚାରିଲେ ସିରୋ ସର୍ଭେ କ'ଣ ସିରୋ ସର୍ଭେ ଆଗେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏଇ ଯେଉଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି COVID-19 ଗୋଟେ ନୂଆ ଭାଇରସ୍ ବା SARS-CoV-2 ଗୋଟେ ନୋଭେଲ ଭାଇରସ୍ ଏଇ ନୋଭେଲ ଭାଇରସ୍ର ଏପିଡେମିଓଲୋଜିକାଲ ହେଉ ବା ସିରୋଲୋଜିକାଲ ହେଉ ବା ଆଉଟକମ୍ ହେଉ ତା ଉପରେ କିଛି ଅନସର୍ଟନିଟି ବି ରହିଛି ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଭାଇରସ୍କୁ ଡାଇଗ୍ନୋସିସ୍ କରୁଛନ୍ତି ସେତେବେଳେ ଆମେ ଯେଉଁ ମେଥଡ୍ ୟୁଜ୍ କରୁ ପ୍ରଥମତଃ ଆଗରୁ ୟୁଜ୍ ହେଉଥିଲା RT-PCR ତାପରେ ରାପିଡ୍ ଆଣ୍ଟିଜେନ୍ ଟେଷ୍ଟ ଭାଇରସ୍ ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ଆଣ୍ଟିଜେନ୍ ସେ ଯେତେବେଳେ ଶରୀରରେ ପ୍ରବେଶ କରେ ସେ ଯେଉଁ ଗୋଟେ ଇମ୍ୟୁନ୍ ରେସ୍ପନ୍ସ ସୃଷ୍ଟି କରେ ତାକୁ ଆଣ୍ଟିବଡି କୁହାଯାଏ ତେଣୁ କୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତି ସେ ଯଦି ବିଗତ କିଛି ଦିନରେ ଭିତରେ SARS-CoV-2 ବା COVID-19 ଏକ୍ସପୋଜ୍ ହୋଇଛନ୍ତି ତାହା ଜାଣିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆମେ ତାଙ୍କର ଆଣ୍ଟିବଡି ଟେଷ୍ଟ ବା ପରୀକ୍ଷା କରିଥାଉ ଏଇ ଯେଉଁ ଆଣ୍ଟିବଡି ଟେଷ୍ଟ ଏଇଟା 3 ପ୍ରକାର ଲେଭେଲରେ ହୁଏ ଗୋଟେ ବ୍ୟକ୍ତି ବେସିସ୍ ଲେଭେଲରେ ଫର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଜଣେ ପେସେଣ୍ଟ ସେ ଯଦି ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବ ଯେ ମୋ ଦେହରେ ଆଣ୍ଟିବଡି ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି କି ନାହିଁ ମୁଁ ବିଗତ କିଛି ଦିନରେ କୋଭିଡ଼୍ରେ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଥିଲି ତା ପାଇଁ କରାଯାଏ ବା ହୁଏଦର ମୁଁ ଅନ୍ନୋଇଂଲି ବି ଏକ୍ସପୋଜ୍ ହୋଇଯାଇଥିବି ସେଥିପାଇଁ କରାଯାଏ ଦ୍ୱିତୀୟ ହେଉଛି ହାଇ ରିସ୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ବା ସମ୍ବେଦନଶୀଳ ଗ୍ରୁପ୍ ସେମାନେ ଯେହେତୁ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟଲି ଏକ୍ସପୋଜ୍ ରହୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଆଣ୍ଟିବଡି ଟେଷ୍ଟ କରାଯାଏ ଦେଖାଯାଏ ଯେ କେଉଁ ହାଇ ରିସ୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ମଧ୍ୟରେ ଅଧିକା ରହୁଛି ଏକ୍ସପୋଜର୍ ଏବଂ ତୃତୀୟ ଯେଉଁଟା ସବୁଠାରୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କମ୍ୟୁନିଟି ସିରୋ ପ୍ରେଭାଲେନ୍ସ ବା ସାମୂହିକ ଆଉ ଗୋଷ୍ଠୀ ପ୍ରତିରୋଧକ ଶକ୍ତି ସେଇଟା ଜାଣିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆମେ ପପୁଲେସନ୍ ଲେଭେଲରେ ସିରୋ ପ୍ରେଭାଲେନ୍ସ କରାଯାଏ
जहाँ को भी आम पपुलारली सीरो सर्वे कहूँ सर्वे किंतु सीरोलॉजिकल सैंपल बा ब्लड सैंपल एथिपाय ब्लड सैंपल निया जाए एवं सार्स कोविड टू पाई एंटीबॉडी रो परीक्षा करा जाए ये जो सीरो प्रिभालेंस बा सीरो सर्वे में ये कही रखी ओडिशा हूँ प्रथम राज्य किसी राज्य मान भर अन्यतम जे कि प्रथम सीरो सर्वे स्टेट स्पेसिफिक आरंभ कर आईसीएमआर नेशनल सीरो सर्वे पर जिते बेले आईसीएमआर सब स्टेट मान को रिक्वेस्ट कले निज निज स्टेटर स्पेसिफिक सीरो सर्वे करूँ से ओडिशा आरंभ कर प्रथम सीरो सर्वे हाई रिस्क ग्रुप पूरी आरंभ होता पवित्र रथयात्रा अवसर में तापर आम भुवनेश्वर को आसीलु भुवनेश्वर जिते बेले प्रथम राउंड सीरो सर्वे होता 11 जुलाई से आम कम्युनिटी लेवल सीरो प्रिभालेंस पाइलु मात्र 1.42% से आम अनुमान कलु जेहेतु मात्र 1% लोक अराउंड 2% लोक एक्सपोज होती बड़का 98% लोक एक्सपोज होना तेणु इनफेक्शन होबार चान्सेस अच्छी तापर पुणि थे आम आसिलु द्वितीय राउंड द्वितीय पर्याय जो सीरो सर्वे आम कलु भुवनेश्वर से 28 अगस्त 28 अगस्त आम सीरो प्रिभालेंस लेवलटा पाइलु 5.1% तमाने 5% लोकों देहर एंटीबॉडी हो सारी जहाँ अर्थ 95% लोक एक्सपोज हो नथिले एबे आम पुणि थे जो कलु तृतीय पर्याय से 16-18 अक्टोबर भितर एवं जो या तृतीय पर्याय सब भुवनेश्वर सीरो सर्वे आम कलु ये 16-18 अक्टोबर भितर आम तीन दिन जो रखिलु आमर आरएमआरसी भुवनेश्वर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एवं सर्वोपरि स्टेट हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंटर मिलित उद्यम यहाँ बीएमसी हाज टेकन ए वेरी एक्टिव पार्ट कारण बिना सहयोग तो हम ना आम 1403 सैंपल नेलु रैंडमली एटि मु कहि रखे बहुत जन हुए तो पचारि पारंती केमिति आपण सैंपलिंग करंती आमर गोटे मल्टी स्टेज सिस्टमैटिक रैंडम सैंपलिंग को क्लस्टर हबो ता केहि जानि नथांती रैंडमली सब सिलेक्ट करा जाय प्रोपोर्शनेट टू प्रोबेबिलिटी जहाँ को कह जाए जो जो क्लस्टर रो बा जो वार्ड रो साइज अधिका सेही अनुसार तार चांसेस ऑफ सिलेक्शन अधिका थाए तो प्रति वार्ड को आम गोटे गोटे क्लस्टर हिसाब से नेलु एवं 25 क्लस्टर बा 25 वार्ड रे एही सीरो प्रिभालेंस करागला एवं ये जो सीरो प्रिभालेंस कला परे आम पाइलु जे अराउंड 50% बा हाफ को लोकों देहर एंटीबॉडी आसी सारी जिते लास्ट थर आम कर 5% एथर आम पाइलु अप्रोक्सीमेटली 50% एवं यही मुझे रखे गोटे जितेबाला जन सार्स कोविड टू इनफेक्शन हुए एंटीबॉडी डेवलप करने कम से कम 2 सप्ताह 4 सप्ताह लगे तेणु जिते बारे अक्टोबर 16-18 जो एंटीबॉडी लेवलटा पाइलु दैट करेस्पन्स टू द इनफेक्शन स्टेटस अफ आटलिस्ट 3 वीक्स प्रायर जदि आम एवं हे तो करवा हूँ तो आहरी अधिका पाइपर एवं ये जो सीरो कन्वर्सन आम पाइलु वार्ड भितर भी वेरिएशन थिला जमती कि गोटे वार्ड फॉर एग्जांपल वार्ड 55 आम पाइलु 28% जबकि वार्ड 16 पाइलु 63% 10 वार्ड ये जो 25 वार्ड भितर 10 वार्ड रो 50% रु अधिका सीरो प्रिभालेंस थिला एवं तांको भितर 5 टी रे 60% रु अधिका सीरो प्रिभालेंस अछि एवं जेंडर बा पुओ झियो पुरुष महिला किंबा एज ग्रुप भितरे आमे कोनोसे डिफरेंस पाइलु नाही जहाँ सूचाउ छि कि समस्ते यूनिफॉर्मली बा एका भाव एक्सपोज होती एवं 90% जो मानक देह एंटीबॉडी थिला से मानकर सेमती कोनोसे मेजर सिम्पटम नथिला एवं आहुरी गोटे भल माने आमे सूचना पाइलु जे 1/3 ऑफ दिस पीपल ए जो 1/3 आमे जो सैंपल रो से माने आइदर आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट द्वारा टेस्ट हो सारी जहाँकि सूचाऊँच आमर जो डोर टू डोर सर्वेलेंस होता बाय बीएमसी से कते इफेक्टिव कारण आम 30% लोकों को सिम्टम मैंने 90% लोकों देह सिम्टम नाला कि 30% रैपिड एंटीजन टेस्ट हो आरटीपीसीआर द्वारा चिह्नित हो जाते यह देशर गोटे हाइएस्ट बोली मुझे कहबी जो 30% लोक अफ एंटीबॉडी जो मानक देहर अच्छे से रैपिड एंटीजन टेस्ट और आरटीपीसीआर द्वारा चिन्हित होते आमको यही जो सीरो प्रिभालेंस जो 50% यह एक आशा और आश्वासनार संभावना सृष्टि कर सहित आमको आगक जबार अच्छे कारण सीरो सर्वे सब बेले गोटे रोड टू फ्यूचर जनाए आरटीपीसीआर जदि आजिका डेट्रे आपंकर इनफेक्शन स्टाटस जनाऊँगी सीरो सर्वे आपको जनइब आगक कौन करार अच्छे आमर आग को सोशल डिस्टेंसिंग मास्क कारण आहुरी 50% जेहेतु आम एक्सपोज होना से 50% मानक आमको जो आम
करिआसिचो जो नॉर्म बा कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर ताकु हमकु रखिया को पडबो एथिपई बेसिकली धन्यवाद तो पात्र होउछन्ती कोविड वारियर जो माने कि दिन राति अहर्निसी सर्वेलेंस टु आरंभ करी हाउस हमर जो होम आइसोलेशन मॉनिटर करबा टु आरंभ करी हॉस्पिटल रे बेड आईसीयू टु मैनेज करबा टु आरंभ करी सब करि आछन्ती काहे कि आपण देखंतु 5% जतबेले थिला हमर अगस्ट एवं एबे अछि 50% आ भितर हम हॉस्पिटल डाक मध्य आईसीयू रेडी हे जाइथिले जहा फलर कि हमकु केबे भी लागिला नै कि हेल्थ सिस्टम ओवरवेल्म हेइछि सेटा गोटे बहुत बड धन्यवाद पति मु आपनकु केतटी प्रश्न पछरिबे हमर राज्यवासी को तरफरु विशेष करी भुवनेश्वर अंचल रो बासिंदा मान को तरफरु केते जण कहिबे जे भुवनेश्वर बीएमसी एरिया माने पूर अंचल रे 11 लाख रु अधिक लोक रहउचंती आ ए जो सेरो सर्वे हमर हला जदियो भलो खबर आपन देइचंती 1400 लोकंकर नमूना एथरे निया जाईथिला 1400 टी नमूना परीक्षा रु आमे 11 लाख लोकंक विषय रे कोन सठिक भाव रे गोटिया दृष्टिभंगी रखि परिबा एटु मु कहि रखे सबु सर्वे रो प्रिंसिपल होचे समान एवं सर्वे होउचंती बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ भात हांडी रु गोटे चाउल चिपबा जदि आपण भात सिझिचे कि नै जानिया पे आपण पूरा सबु तक चाउल चिपंती नै आपण रैंडमली पिक करिकि चारोटी देखिकि जानंती जे चाउल सिझिचे कि नै एटु मु कहि रखे आमे आगर बि जति कि सर्वे करिचु सबु तक सेही सेम प्रोटोकॉल फॉलो करा हैचि एवं वेरी रोबस्ट मेथोडोलॉजी यूज करा हैचि इनफैक्ट हमर आईसीएमआर बि नेशनल सीरो सर्वे हो बा एपण जत जत सर्वे हो सबु सेही रैंडम सैंपलिंग मेथड यूज करिसेंती बहुत भलो कहिले सुंदर कहिले जे हात भात हांडी रु गोटिए चावल रु जणा पड़े भात हेलाणी कि नहीं तेणु आपण कहउचंती जे आमे बेस ए जो सेरो सर्वे रो आज रिजल्ट बाहर छि सेथरे निश्चय आमे सबु कर्मकर्तांकु एवं विशेष करी भुवनेश्वर रो बासिंदा मानकु धन्यवाद देबा तेबे डॉक्टर पति गोटिए प्रश्न मन को आसछि जे जो 50% आपण कहिले जो माने ऑलरेडी सेमानकर गोटे इम्यूनिटी डेवलप कलाणी प्रतिरोधक शक्ति देर आसिलाणी सेमाने कोन वर्तमान कोहळ करि परिबे निजको एवं ताई सेही प्रश्नर आउ गोटिए दिग हला जो 50% ए पर्यंत सेमाने संस्पर्शर आसिनाहंति बा संक्रमित होइनाहंति तांको पई आपण कोन विशेष भाबरे आपण कोन मेसेज दबाक चाहिबे प्रथम मुझे जहाँ कहली जो 50% पाइबार 5 रु 50% जो आम पाइचु निश्चित भाव में आशा और आश्वासन संभावना तो सृष्टि किंतु आम एमको कंप्लासेंट आम हो पारा ना आमको जो सतर्कता जो सुरक्षा आम अवलंबन करुच्छू पड़ो कारण जो 50% एपर्त एक्सपोज होना दे आर स्टिल वल्नरेबल टू इनफेक्शन तेणु से जो मास्क सोशियाल डिस्टेंसिंग हैंड वाशिंग एवं सहित मुड करी टेस्टिंग जितेबले भी आपंकर सिम्टम कौन प्रकार सन्देह हो टेस्टिंग अर्ली टेस्टिंग हेले आपंकर जो डिले इन ट्रिटमेंटा अवॉइड कर एनी कम्प्लिकेसन भी अवॉइड कर आउ गोटे प्रश्न आसछि मनकु डॉक्टर सेटा हला एपर्यंत जनसाधारण शुणुले आरटीपीसीआर बोली गोटे शब्द रैपिड एंटीजेन टेस्ट बोली गोटे शब्द एबे पुनी सेरो सर्वे रैपिड एंटीजेन एवं आरटीपीसीआर ए विषय आपण संक्षिप्त रे कहिले निश्चय किंतु आउ टिके भलकरि बुझे कहंतु जे एई दुईटा कोण व्यक्ति विशेष रो टेस्ट एवं ए जो सेरो सर्वे एटा कोण गोटे सामूहिक बा टोटल पॉपुलेशन रो आम तार गोटे सठिक धारणा नाप टेस्ट कर जिनसटा कौन आरटीपीसीआर आउ रैपिड एंटीजन टेस्ट गोटे पटे सेरो सर्वे इटि मु कहि रखिबी रैपिड एंटीजन टेस्ट हो बा आरटीपीसीआर हो बा सीबीनाट हो बा ट्रूनाट हो जहाँ कि भाइरस रो डायग्नोसिस करे जदि आपणकर क्वेश्चन हैला इफ ए पर्सन मु आजिका दिन रे मो पाखरे इन्फेक्शन अछि कि ताहले जानिया पहले आरटीपीसीआर रैपिड एंटीजन टेस्ट बा ट्रूनाट सीपीनाट करा जिवो किंतु मते विगत दिन रे इन्फेक्शन हेइथिला कि वाज आई एक्सपोज टू ता जानिया पहले एंटीबॉडी टेस्ट करा जाए किंतु एंटीबॉडी टेस्ट जते बेले गोटे कम्युनिटी पई करा जाए बा सामूहिक भाबे करा जाए ताहले जणा पड़े गोष्ठी प्रतिरोधक शक्ति अमर कलेक्टिव इम्युनिटी व्हिच इज वेरी इंपोर्टेंट जोटा कहते वे टुवर्ड्स हर्ड इम्युनिटी पे जाबी जानिबा पहले हमको पॉपुलेशन बेस्ड सीरो सर्वे इज द बेस्ट इंडिकेटर डॉक्टर ये जो 8 मास हो गलानी राज्यवासी लगातार लड़ाई जारी रखिंट ए आपण कौन कहे जे जो सेरो सर्वे रो रिजल्ट जो आम पाइले भुवनेश्वर अंचल यहाँ एपर्यंत सबुठारु सुखबर सबुठारु बड़ खबर बोली कहे कि एटा आशा माने आशावादी समस्ते आम हवा जो आम जो आम जेपर्यंत जो भी इफर्ट जो सर्वेलेन्स हो मानने
मुँ कह इंडिकेट करम कोविड वारियर मान अनर्वत अहर्निश चेष्टार ही यहाँ गोटे प्रतिबिंब मुझे कहबी कारण से सर्भेलेन्स जो से रैपिड टेस्टिंग जो से लाबोरेटरी स्टाफ मान आर्टिपीसीआर जो हस्पिटाल डाक्तर मान जो प्रचेषा जो आम 5-50% आसीपारे कि मुझे आशा करी मोमेंटम को वी सुड नट लुज द मोमेंटम आमको ये मोमेंटमटा को कंटिन्यू करवाक पड़ो मुझे कहि 30% अफ आंटीबॉडी पॉजिटिव लोक मैंने जिते बड़े टेस्ट द्वारा चिन्हित होती निश्चित भाव में राज्यपाई और आमर हेल्थ सिस्टम और आमर कोविड वारियर मान गोटे प्रशंसनीय कार्य। धन्यवाद डॉक्टर पति। बर्तमान बंधुगण मु 10 जिनस आपण मान दृष्टि आकर्षण करी। प्रथम जिनसटी है जे सारा विश्व रे जो महामारी या भितर मध्ये ओडिसार युद्ध को एक मॉडल बोली विश्ववासी कहउचंती आउ एई मॉडल रो सबुठारु बड़ पृष्ठभूमि है भुवनेश्वर पौरांचल। एई पौरांचल रे एजाबत जेपरी भाव रे कोविड रो संप्रसारण एवं संक्रमण को आयत्त रे रखा जाइछि तार श्रेय जमिति डॉक्टर पति कहिले भुवनेश्वर प्रत्येक नागरिक एवं बासिंदा मानकर गत 8 जेपरी भाव रे धैर्य अनुशासन एवं त्याग उत्सर्गीकृत करिछंती मु विशेष भाव रे धन्यवाद जनाउछि। ई जो आमर भुवनेश्वर पौरांचल रे गत 8 कौन होइछि से विषय मु आपनकु गोटे छोट धारणा देवाक चाहिबी। 11 लाख बासिंदा एमान को भितरे एपर्यंत 3.5 लाख टेस्ट होइछि 3.5 लाख थर टेस्ट करा जाइछि कम संख्या नुह एटा आउ आमर एपर्यंत एई पौरांचल रे जो माने संक्रमित होइछन्ति सेमानक मध्यरु तांकर तांको देखाशुणा करिया पई जो भित्तिभूमि तयारी होइछि से विषय मु आपनकु कहयकु चाहिबी जे 10 फैसिलिटी तयारी होइछि एपर्यंत 3 कोविड केयर सेंटर एवं 7 कोविड हॉस्पिटल जो थिरे 1738 बेड एपर्यंत रहिछि बेड संख्या कमी दिया है आग अपेक्षा मूलर आम जेते संख्यार बेड रखी थे देखिले किभरि भाव में संक्रमण ताकु होते तो आयत्त को अधिकरु अधिकतर आयत्त को आसला सेत ताकु ठीक भाव 1738 रखाई एवं एतद्व्यत तो रही 509 आईसीयू बेड जहाँ भितर रही 216 वेंटिलेटर। ये जो भित्तिभूमि ये गोटे जिनस किंतु ताठ भी बड़ जिनस है 5000 कोविड योद्धा अनवरत भाव में दिन राति तमाम करकी काम करी चालिछंती पौरांचल रे आउ ए जो पौरांचल 5000 कोविड योद्धा एमान को आमे विशेष भाव में धन्यवाद देबा। यहाँ छड़ा भुवनेश्वर सहर को एपर्यंत घंट घोड़ाई रखिछंती आमर डाक्तर नर्स स्वास्थ्य कर्मचारी बीएमसी कर्मकर्ता सफेई कर्मचारी सरकारी एवं बेसरकारी हॉस्पिटल रो कर्मीवृंद। तृतीय कथा कहिबा सेटा हला प्रत्येक सरकारी विभाग रो कर्मकर्ता जो माने ओडिशा को गोटे सुदृढ़ भित्तिभूमि भाव रे गोटे सुदृढ़ फोर्ट हिसाब रे वर्तमान तैयारी करिबारे समर्थ होइछंती ताहा विशेष भाव रे धन्यवाद योग्य। भुवनेश्वरवासी कोविड योद्धा सामूहिक एवं सरकारंकर प्रत्येक कर्मचारी को माननीय मुख्यमंत्री श्रीयुक्त नवीन पटनायक तांकर हृदयर धन्यवाद एवं कृतज्ञता ज्ञापन करिछंती। बंधुगण वर्तमान प्रश्न उठुची व्यक्तिगत स्तर रे आमर कर्तव्य कौन रही डॉक्टर पति सामूहिक स्तर कथा कहिले व्यक्तिगत स्तर रे आमर कौन कर्तव्य रही से विषय टिके आलोकपात करिबा। आगकु बहुमास धरिकी आमको सजाग सचेतन रहिबाकु पड़िबो यार अर्थ है मास्क पिंधिबा एवं ठीक भाव में पिंधिबा हाथ को बराबर साबुन रे धोइबा दिनक 4-5 थर जेकोसी जिनस संस्पर्श आसिले निश्चय हाथ को आम धोइबा एवं सामाजिक दूरत्व बजाय रखिबा घरे हो बा हाट बजार रे हो ऑफिस कचेरी रे हो स्कूल कॉलेज रे हो जेबेले स्कूल कॉलेज खोलिबो सामाजिक दूरत्व निश्चय बजाय रखिबा। तारी भितर गोटे जिनस कही रखे सामान्यतम लक्षण देखिले ताकु अणदेखा करिबा नाही परीक्षा करिबा एवं डाक्तरंक परामर्श नबा। आजर जो सेरो सर्वे भल खबर दौछ निश्चय किंतु आगामी काली को कौन हबो ताहा केही संपूर्ण ग्यारंटी दे कही पारिबे नाही। देखंतु इंग्लैंड हो फ्रांस हो स्पेन हो एही सब देश मानंकरे अग्रणी देश मानंकर आगधाड़ी देश मानंकर लॉकडाउन रो प्रसंग पुणी उठिलानी एवं
गोटे सेकेंड वेव बा द्वितीय लहड़ी आसवर भय से माने परिष्कार भाव देखुं आम कथा कह शीत दिन आसला शीत सांकु थंडा हब काश हब यहीटा स्वाभाविक कथा निज को संपूर्ण भाव सुस्थ एवं सफल सुस्थ एवं सबल जदि आम न रखा तेल कोविड संक्रमण भय निश्चय रेणु सामान्यतम थंडा काश को आपण अणदेखा करेंगे ना सामान्यतम थंडा काशरु निजकु मुक्त रखिबे गरम पानी बांफ नेबे सकाळ संध्या दिथर एवं तीनि थर निश्चय गार्गलिंग बा तंटीरे ताकु कुळकुंचा करिबे वर्तमान आउ गोटे जिनस हला कोविड परे कौन हबो जो माने कोविड रे संक्रमित होई सारिलेणी एवं से माने भलो होई वर्तमान फेरी आछंती से माने कोन चिरदिन पई भलो होई गले तांकर कोन आउ कोनसी दायित्व नबाकु पडिबो नाही कोविड संस्पर्श रे आसी संक्रमित होता व्यक्ति माने भल हो परे चारु छ सप्ताह मध्य निश्चय डाक्तर पाखु जिबे एवं डाक्तरी परामर्श नेबे जे सी वर्तमान कोठी अछंति तांकु आगोकु कौन कौन स्टेप्स नबाक पड़िबो कौन कौन पदक्षेप नबाक पड़िबो जहाद्वारा से संपूर्ण भाव सुस्थ हो जिबे टीका कथा चारिआड़े चली वैक्सीन और अथवा टीका सारा पृथ्वी रे काम चली ठीक कथा किंतु केबे आसिबो केपरि भाव तार सठिक परीक्षा हेबो एवं तार किपरि भाव डिप्लॉयमेंट हेबो ता केवल वर्तमान आनुमानिक सत्यम यार विषय सठिक भाव के किछि कहि परिबे नै सेहिथि पई कहा जाउछि जे प्रतिषेध नुह प्रतिरोध ही आमर एकमात्र अस्त्र एपर्यंत कोविड युद्ध रे जहाँ साफल्य ओडिशा को एवं भुवनेश्वर को मिली से आमे आगुकु निजकु निजर चारित्रिक एवं व्यवहारिक परिवर्तन को सुदृढ़ करिबा आमे जो सक्सेस पाइछे आज सेरो सर्वे आसला काल के आहुरी निश्चय अन्यान्य भल खबर आसिबो किंतु ए माने नुह जे आमे निजकु निजर सचेतनता को हरई बसिबा तेणु जहाँ जहाँ भल खबर ये भल खबर गुड़िक आमको कौन कौच ये भल खबर गुड़िक आमको कौचे जे आमर चारित्रिक एवं व्यवहारिक परिवर्तन जहाँ आमे आनीचे जहाँ फल आमे आज एठी पहुँची पारिचे ताकु बराबर आसंता बहुमास धरी बजाय रखिबा शेषे सामान्यतम लक्षण को अणदेखा करिबे नाही एटा बहुत बड़ इम्पोर्टेंट विशेष गुरुत्वपूर्ण कथा मु आपन मानको कहिबाकु चाहूची जोंठी भी सामान्यतम लक्षण देखिबे आग परीक्षा करिबे परीक्षार कौनसी अभाव सरकार रखिनांती परीक्षा को संपूर्ण भाव रे निशुल्क रखा जाइछि तेणु आगे आसंतु परीक्षा करंतु निजर आ जदि परीक्षा रे पॉजिटिव जणा जाउछि ताहले सांगे सांगे चिकित्सा करैबे आउ जोठी आमे देखुचु विपद सृष्टि हेछि सेठी परीक्षा को लोक माने डरिछंती परीक्षा पई आगे आसिनांती एवं कहिछंती ओ मोर किछि हेनी दि दिन हला टिके देह हात बिंधा होछि एटा तो साधारण हुए मोर सबु वर्ष हुए एपरि भाबरे आमे जदि निजर मानसिक स्थिति को रखिबा ताले विपद को डाकि आनिबा तेणु जोठी परीक्षा एवं चिकित्सा को दिने मध्य बा दुई दिन अवहेला करा जाइछि सेठी आमे देखि पारुचु जे विपद घनीभूत होतीपाई आम को समस्त को सजग सचेतन रहा पड़ो आपण मान तरफ डॉक्टर पति को मु धन्यवाद दौची आज आसिक से आम को सेरो सर्वे विषय जहाँ जहाँ कहले अवगत कले आग को निश्चय सांगे आम पुणी कथबार्ता हाँ सुस्थ रे बंधुगण निरापद रे धन्यवाद नमस्कार।